यू प्रीति मैडम. एज वी हैव डिस्कस्ड एट लेंथ अबाउट यस्टरडे हाउ टू इंटीग्रेट आईसीटी इन टीचिंग लर्निंग प्रोसेस, प्रीति मैडम इंग्लिश और हिंदी कंबाइन चलेगा ना? यस मैम, प्रेफरेबली तो मतलब दो पार्टिसिपेंट्स हैं जो प्रेफरेबली इंग्लिश ही बोलते हैं, बट वी विल यूज मिक्स्ड लैंग्वेज हिंदी एंड इंग्लिश. ओके, सो यस्टरडे वी हैव डिस्कस्ड अबाउट हाउ टू इंटीग्रेट इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी इन अवर टीचिंग लर्निंग. मैम वॉइस इज नॉट क्लियर, इट्स ब्रेकिंग. ओके प्रीति मैडम, यस मैम, इट इज, यस इट इज फाइन मैम. पूजा मैम जस्ट एक बार कनेक्टिविटी चेक कर लीजिए. इट्स ओके क्लियर मैम. यस इट्स वेरी मच क्लियर. ओके थैंक यू. सो एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट सर्टेन मॉडल्स इन थ्रू व्हिच वी कैन इंटीग्रेट दिस इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजिकल टूल्स इन अवर टीचिंग लर्निंग प्रोसेस, बट ओनली द इंटीग्रेशन will not suffice our purpose. As a teacher, our first focus must be on how to assemble our instructional strategies, how to assemble or how to design our teaching learning process, or we can say simply content to suit to need of each and every learner. Because media, or I can say that ICT, is one of the tool through which we can disseminate knowledge to learner applying different types of technological tools. विभिन्न प्रकार के जो भी technological tools आपके पास available है, maybe various platform हो सकते हैं, maybe आपके पास में various types की devices हो सकती हैं, लेकिन वो सब devices को use करने के साथ साथ सबसे important होता है कि हम उसमें content किस प्रकार से assemble कर रहे हैं, हमारा कौन सी quality का content हम उस website के through या हम उस मीडियम के थ्रू और हम उस टेक्नोलॉजी के थ्रू अपने लर्नर तक पहुंचा रहे हैं. सो माय फोकस ऑफ टुडेज इंस्ट्रक्शन विल बी दैट ओनली कि हाउ टू डिजाइन अवर इंस्ट्रक्शनल मटेरियल टू सूट टू एवरी टाइप ऑफ मीडिया, और इन अ सिंपल वर्ड आई कैन से दैट हाउ टू अरेंज अवर कंटेंट दैट शुड सूट टू ईच एंड एवरी लर्नर, और हाउ to take care of our learner so we can provide them quality teaching learning information, teaching learning material. As I always believe in discussing the ideas, because strong mind discuss ideas, average mind discuss events, and weak mind discuss people. Let us discuss ideas, because I always believe that ideas are the currency of success. They separate you from your competition. So today what I'm dealing with you, I'm sharing certain ideas, certain strategies which you can adopt to develop your content, to develop your teaching learning process, to develop your teaching learning material. My specific focus is on that, ki what kind of content a teacher should develop, a teacher should prepare so that each and every learner will get benefit of it. So today my talk will be focused on how to design instructional system design and designing of instructional media for different types of learners. As we all aware that we have different variety of learners with variety of academic background, with variety of their social background, with variety of their learning competencies, with variety of their previous knowledge, with variety of their exposure to media, and so on. N number of things are there that as a teacher we have to consider when we design or we deliver any instruction or any lecture or any discussion with our learner. So this is one of the very important aspect which each and every teacher has to take care. Because बहुत सीधा सा example आपके सामने देना चाहूंगी कि यदि हम नेट पर देखते हैं और बहुत सुंदर, बहुत ब्यूटीफुल डिजाइन है किसी वेबसाइट के ऊपर, लेकिन जब हम उसको ओपन करते हैं, या हम कई बार आपने देखा होगा कि हम कई बार वेब के ऊपर या नेट के ऊपर अपने कंटेंट को सर्च करते हैं, बहुत सुंदर टाइटल होता है, बहुत सुंदर उसका प्रेजेंटेशन होता है, लेकिन जब हम उसको ओपन करते हैं तो हमें यूजफुल इंफॉर्मेशन नहीं मिलती, रिलेवेंट कंटेंट हम तक नहीं पहुंच पाता है, तो फिर हम क्या करते हैं, वी ऑफ कोर्स वी शट दैट साइट एंड ट्राई
such another site where may be a simple design. For CDC design है, बहुत ज्यादा नहीं है लेकिन unreaching content है. So my focus of today's talk will be how to enrich your content so that it will suit to each and every learner. Because nowadays there is a flood of information related with use this media, use this classroom, use this quiz, use this template, use this portal, use this site. All these things are bombarding on us. But the most important aspect for a teacher is to design their instructional strategy in such a manner that whatever kind of media you are using, that should suit to your learner. This is the focus of my today's presentation. I would just like to present before you overview of my presentation. I'll discuss about certain basic terms. Then I'll focus on instructional system design. Then I'll focus on process of this designing. Then I'll discuss with you certain models of instructional system design and instructional design for different types of learners. So this all I'm going to discuss with you, but my focus will not be on a technological model, or my focus will not be on a tool. My focus will be on content only. So this is most important है कि हम कितना भी simple सी बात है कि the tool or the technology or the technique which we are using to disseminate the knowledge. Knowledge is just an outer look. Inside of a person is the basic, is the content. So how much you are knowledgeable, you are far. Overall appearance will not make much difference unless you have knowledge related with your content. So the same thing happens here. A teacher is successful only when he deliver a quality content to the learner, when he disseminate the knowledge in such a manner that at each and every learner should get some benefit of out of it. So this is the focus. Now let us go with the what is the purpose of teaching. As you all aware that teaching means learning. So what is learning? Learning means change of behavior. That means if I say that my learner has learned something from me, that means these learners should know more than before. जो भी उनको पहले से पता था उससे वो ज्यादा जानने लगते हैं. जिस तरीके से वो चीजों को पहले करते थे उससे बेटर तरीके से करने लगते हैं. कोई भी चीज के बारे में जब हम जान लेते हैं तो हमारा ओपिनियन भी चेंज होता है, और ये सब चीजें मिलकर के हमको डिफरेंट तरीके से बिहेव करने के लिए मोटिवेट करती है, या हम कहें कि हमारा बिहेवियर चेंज होता है. सो दिस इज द बेसिक मीनिंग ऑफ लर्निंग. दैट मीन्स इन अ सिंपल वे लर्निंग मीन्स डेवलपमेंट ऑफ नॉलेज, स्किल एंड एटीट्यूड, एंड इट कॉजेज परमानेंट चेंज इन बिहेवियर ऑफ अवर लर्नर. सो एज अ टीचर वॉट एवर द इंस्ट्रक्शनल मीडिया यू विल डिजाइन, यू हैव टू कीप फोकस ऑन योर लर्नर. Your target will always be on the learner and the learning process. बहुत सीधी सी बात है कि यदि हम बहुत एक घंटा दो घंटा अपना लेक्चर डिलीवर किया, ऑनलाइन किया, ऑन स्क्रीन किया, बहुत सारा मेहनत किया, लेकिन हमारे लर्नर को कुछ भी समझ में नहीं आया, या उनके बिहेवियर में कोई मॉडिफिकेशन नहीं हुआ, उनमें कोई नॉलेज अपग्रेडेशन नहीं हुआ, उनकी कोई स्किल्स इनहांस नहीं हुई, या सिंपल वर्ड उनके एटीट्यूड में चेंज नहीं आया, तो देयर इज नो मीनिंग ऑफ डिलीवरिंग और talking to the learner in such a manner. So that means the basic object of every teaching is a permanent change in behavior of the learner in the form of enhancement of knowledge, development of skills, and development of right attitude. So how this learning takes place? Learning means change of behavior due to experiences. That means that experiences come through the enhancement of knowledge, through the enhancement of skills, through the changing of their attitude. So a learner starts behaving in a different manner. In a simple word, I can say that learning means new pattern of behavior that is called change of behavior due to experiences and enhancement of knowledge, skill, and attitude. So this is the simple meaning of learning. So as a teacher, what my focus will be, whatever content I am delivering to my learner, the content should enhance their knowledge, the content should develop their skills, and overall it should develop their attitude towards the learning. Then only I can say that my teaching has some meaning. Then the simple term comes every time in our mind, that instruction. Now what is instruction? The basic meaning of instruction is intentional facilitation of learning towards identified goals. Then
instruction means purposeful activity intended to cause, guide or support learning. Instruction का बहुत सीधा सा मतलब होता है कि हम learner की learning को support करें. So whatever kind of instruction you are giving to your learner, you cannot give instruction without setting of the proper goals, without setting of without identifying the purpose of delivering your instruction. So today, if I'm saying that what is my purpose of delivering or talking to you or providing you certain kind of information is to develop a certain skills, to develop certain abilities amongst you for designing of your instructional material or designing of your lessons or designing of your teaching modules. So another term always comes in the this one is term is the instruction, then second term always comes training. When I talk about the skills, that means a learner needs to be certain kind of specific training. So training ka seedha sa matlab hota hai ki those instructional experiences which are focused on individuals acquiring very specific skills that will likely to be applied almost immediately. Matlab wo skills ka development hona jo learner apni day to day life mein immediately usko apply kar sake. एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं कि व्हेन ड्यूरिंग अवर चाइल्डहुड वी यूज टू लर्न राइडिंग ऑफ अ बाइसिकल. तो बाइसिकल सीखना क्या था, ये एक स्किल सीखने की बात थी जिसमें एक फोकस ट्रेनिंग दी गई, हमने एक फोकस ट्रेनिंग लिया. या हम छोटे बच्चों को जो बाइसिकल राइड करना सिखाते हैं, आप सभी बचपन में रिमेम्बर कर रहे होंगे कि हमने लॉट ऑफ एफर्ट्स लिए और जैसे ही हम बाइसिकल को राइड करना सीखे, हम इमिडिएटली वी स्टार्ट राइडिंग द बाइसिकल. तो दैट मीन्स स्किल डेवलपमेंट के लिए हमेशा ये अज्यूम किया जाता है कि वी नीड अ फोकस्ड ट्रेनिंग, वी नीड अ फोकस्ड प्रैक्टिस, देन ओनली वी कैन अक्वायर अ पर्टिकुलर टाइप ऑफ स्किल्स. सो वेन एवर आई डिजाइन और वेन एवर आई टॉक अबाउट द लर्निंग, लर्निंग डजंट मीन ओनली द इम्पार्टिंग नॉलेज. लर्निंग मीन्स नॉलेज डेवलपमेंट ऑफ नॉलेज, डेवलपमेंट ऑफ स्किल. सो स्किल डेवलपमेंट इज ऑलवेज एसोसिएटेड विद द ट्रेनिंग. Or we can say that practice of some sort of activities again and again. So this is one of the basic term which comes whenever we design any instruction. Then another very important aspect comes is the teaching. What is teaching? Teaching means not only the giving knowledge or disseminating in knowledge. Teaching means learning experiences that are facilitated by a human being or actual teacher. तो टीचिंग का बेसिक मतलब होता है कि हम अपने स्टूडेंट को लर्निंग एक्सपीरियंसेस प्रोवाइड करें, एक ऐसे सीखने के अनुभव प्रदान करें जिससे कि वो उसके बिहेवियर में जिससे उसको कुछ फायदा हो, जिससे उसका नॉलेज बढ़े, जिससे उसकी स्किल डेवलपमेंट हो, जिससे उसकी एटीट्यूड में भी डेवलप हो सके. सो दैट मीन्स इन अ सिंपल वर्ड आई कैन से दैट टीचिंग मीन्स लर्निंग एक्सपीरियंसेस, प्रोवाइडिंग लर्निंग एक्सपीरियंसेस दैट शुड फैसिलिटेट the learner, and these experiences be provided by any kind of any person, those who are capable to provide or those who can design such kind of learning experiences which aid to enhance the knowledge of the learner. Now then the second term, the next term comes is the design. What is the basic meaning of design? Design ka seedha sa matlab hota hai ki koi bhi plan, koi bhi drawing jo ki a plan or drawing produced to show the look or function of working of something. So, मतलब एक ऐसी design, एक ऐसी plan, एक ऐसी outline जो कि किसी process को, किसी system के functioning को show करे, किसी system के working को show करे. That in a simple word I can say that working plan is basically called as the design in terms of instruction. Then next term comes is the instructional system design, which I am today on which I am focusing. So instructional system design is a systematic process of planning instructional system. As we know, instruction, what we have already discussed, what is instruction? That means providing a specific knowledge, providing a specific training, providing a specific learning environment to enhance the students' learning experiences, to enhance the learning of the student. So all this design is basically focusing on the student learning, or all this design is basically focusing on the student increase in performance in the form of its behavior, in the form of its development of its skill, development of its attitude, development of its knowledge. So ultimately, whatever the system you are designing, that system should support the learning.
should support the learning environment, should support a systematic process through which each and every learner get benefit of it. Now, so instruction system की यदि हम बात करें तो instructional system is the arrangement of resources and procedures used to promote learning. तो जो भी तरीके की हम प्रक्रिया कर रहे हैं, जिस भी तरीके के instructions छात्रों को देने की कोशिश कर रहे हैं, उसमें सिंपल तरीका है कि हम अवेलेबल रिसोर्सेज, जो भी हमारे पास में रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, उन रिसोर्सेज को एक प्रोसीजर के रूप में हम अरेंज करें, एक प्रक्रिया को डिसाइड करें, जिससे कि छात्रों की सीखने में सीखने का इनहांस हो. दैट मीन्स वी कैन एबल टू प्रमोट लर्निंग ऑफ द स्टूडेंट. तो अब एक प्रश्न आता है कि क्या एक डिजाइनर क्या करेगा, इंस्ट्रक्शनल डिजाइनर क्या होगा. तो यदि हम डिजाइनर की बात करें तो वी हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ टर्म्स कम्स इन दैट, इंस्ट्रक्शनल डिजाइनर, एजुकेशनल टेक्नोलॉजिस्ट, क्यूरिकुलम डिजाइनर एंड इंस्ट्रक्शनल टेक्नोलॉजिस्ट. ये चारों क्या क्या है. इंस्ट्रक्शनल डिजाइनर मतलब ऑफ कोर्स अ टीचर हु कैन डिजाइन एनी क्यूरिकुलम और हु कैन डेवलप एनी क्यूरिकुलम इन ए सिस्टमेटिक मैनर. देन educational technologist, of course the person who knows the technological tools available so we can integrate these technological tools in our teaching learning process. Then curriculum designer of course may be teachers, may be, of course there is a role of teacher only. Teacher knows that what type of curriculum my student need, so that is also role of a curriculum designer. Then instructional technologist term is comes. So when technologist and instructional a teacher combines, we can term it as a instructional technologist. So this is a basically a designer who plays role in designing of instructional system or designing of instructional media suitable to each and every kind of learner. So simple meaning of designer, a designer is someone who creates and devises educational training material for higher education institutions or other organizations. In fact, for business organizations are also promoting the certain kind of trainings to their employee. So designer ka seedha matlab hota hai ki ek aisa person jo ki ek aisi educational training material ko develop kare jo ki student ke liye higher education institutions mein, schools mein, business organization mein logon ki learning ko promote kar sake. So a designer develop the methodology and delivery system for presenting course content. बहुत सीधी सी बात है कि यदि आपको अपने कोर्स कंटेंट को बच्चों को प्रेजेंट करना है तो आपको एक स्ट्रेटजी या मेथडोलॉजी डिजाइन करना पड़ेगी, चूज करना पड़ेगी नॉन मेथडोलॉजीज में से, या आप अपनी खुद की मेथडोलॉजी डिवाइस कर सकते हैं. फिर आपको एक डिलीवरी सिस्टम यूज करना पड़ेगा, मतलब फॉर विच मीडिया I'll disseminate my knowledge to my learner. So this basically purpose of designer is to combine the methodology and delivery system for presenting a systematically developed module or for developing a systematic module which can enhance learning, which promote learning of each and every learner. Now specifically what is the instructional system design? Instructional system design is a set of events that facilitate learning. मतलब कोई भी हम डिजाइन ले रहे हैं, अभी जैसे अभी नेक्स्ट आप कई दिनों में, अभी आने वाले 14-15 डेज में यू विल लर्न एन नंबर ऑफ टेक्नोलॉजिकल टूल्स लाइक दे मे एक्सप्लेन यू गूगल क्लास रूम, दे मे एक्सप्लेन यू द पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन, दे मे एक्सप्लेन यू हाउ टू यूज द वर्ड प्रोसेसिंग, हाउ टू यूज द एक्सेल शीट, हाउ टू यूज द अदर फैसिलिटीज, अदर वेब टू टूल्स अवेलेबल in the technological platform. But whatever the type of learning, whatever the technological tools you will learn, but the basic as a base of teaching is the content, how to deliver that, how to arrange that content so that media will serve its purpose. So basically ek teacher ke roop mein, kyunki hum as a teacher we do not say that ki hum bahut acha technological assembling kar sakte hain. आप कर सकते होंगे, बट आप तभी सक्सेसफुल होंगे जब आप उसके अंदर जो कंटेंट डाल रहे हैं वो कंटेंट रेशनल होगा, उसके अंदर लॉजिकल
सीक्वेंस होगी, सोर्सेज होगी जो कि स्टूडेंट की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाए, जो स्टूडेंट की अंडरस्टैंडिंग को डेवलप कर पाए, जो स्टूडेंट के अंदर स्किल्स को इन्हांस कर पाए, जो स्टूडेंट को प्रॉब्लम्स की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाए. सो दैट मीन्स बेसिकली इंस्ट्रक्शनल सिस्टम डिजाइन मीन्स अ सेट ऑफ इवेंट्स दैट फैसिलिटेट लर्निंग एंड अ क्रिएटिव पैटर्न और अ रेशनल लॉजिकल sequential process intended to solve problem or intended to promote learning of the student. So this is the basic meaning of instructional system design. Now हमारे लिए as a teacher ये हमको decide करना होता है कि what is important for my students to learn. ये सबसे ज्यादा जरूरी है. क्यों क्यों हमारी जरूरत है? क्योंकि आपको पता है कि internet के ऊपर click of button से आपको सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल. इस अवेलेबल इंफॉर्मेशन के बावजूद भी हमारी क्या जरूरत है, क्यों हम रेलेवेंट हो सकेंगे, इसका बहुत सीधा सा मतलब है कि वी हैव टू डिसाइड कि व्हाट इज इम्पोर्टेंट फॉर माय स्टूडेंट टू लर्न. तो यहीं पर हमारा रोल होता है. दैट मीन्स हम कंटेंट, बहुत सारा कंटेंट नेट के ऊपर अवेलेबल है, क्या सब सारा कंटेंट हमारे स्टूडेंट के लिए यूजफुल है? ऑफकोर्स नहीं होगा. तो हमें ही एज ए टीचर डिसाइड करना पड़ेगा कि व्हाट इज इम्पोर्टेंट फॉर माय स्टूडेंट टू लर्न. दैट मींस ऑटोमेटिकली हमें कंटेंट में से रिलेवेंट इंफॉर्मेशन को सिलेक्ट करना पड़ेगा. उस रिलेवेंट इंफॉर्मेशन को हैफजर्ड मैनर में हम अपने लर्नर्स के सामने नहीं प्रेजेंट कर सकते. तो उस इंफॉर्मेशन को हमें सिस्टमेटिकली ऑर्डर में अरेंज करना होगा. अरेंज करने के बाद में हम उसको सिक्वेंशियली अपने स्टूडेंट्स को प्रेजेंट करना पड़ेगा. But when, while presenting, you can use any technological media, any technological tool, maybe Google Classroom, maybe virtual mode, maybe face-to-face mode, maybe your chalk and talk, whatever the media you will use, that you have to use. But most important is logical, sequential arrangement of content, keeping a desired goal in our mind. So that's why it is the teacher who decides what is important for their students to learn. Now, basically, if I say that instructional design process means effectively arrange the learning environment to maximize student learning. So, यदि हम कोई भी जो भी आप instruction design कर रहे हैं, जो भी तरीके का आप lesson plan कर रहे हैं, तो simple सी बात है कि आपको इस तरीके का learning environment create करना पड़ेगा जिससे आपके students आपसे maximum सीख सके. Now, a question comes. कि हाउ आई डिजाइन माई लर्निंग एनवायरमेंट. मैं कैसे अपना लर्निंग एनवायरमेंट क्रिएट करूं? बिकॉज आई एम सीटिंग अवे फ्रॉम माई लर्नर. मेरे लर्निंग एनवायरमेंट के अंदर तो मेरे सामने मुझे मेरे छात्र दिखाई नहीं दे रहे हैं. बहुत सीधी सी बात है कि जब मुझे मेरे छात्र नहीं दिखाई दे रहे हैं, तब उस समय इस इंस्ट्रक्शनल डिजाइन प्रोसेस का सबसे ज्यादा महत्व होता है कि विदाउट माई फिजिकल प्रेजेंस, विदाउट माई फेस टू फेस टॉक माई लर्नर could understand whatever I want to deliver to them, they should get that in a systematically manner. So that's why this in that situation, when you are teaching in a remote atmosphere, when you are away from your learner, a creation of appropriate learning environment is most important to support maximum learning from the part of the learner. So jitna acha aap learning environment create karenge, तो लर्निंग एनवायरमेंट क्रिएट करने के लिए कौन कौन सी चीजें महत्वपूर्ण होती हैं? ऑफ कोर्स आपका मीडिया भी इम्पोर्टेंट होता है, ऑफ कोर्स आपका कंटेंट भी इम्पोर्टेंट होता है. एंड इन ए सिंपल, वेरी सिंपल मैनर आई कैन से दैट कि मीडिया और कंटेंट दोनों का 50-50% इम्पोर्टेंस होता है. सपोज आई हैव डेवलप्ड अ वेरी गुड कंटेंट, बट आई डू नॉट हैव हैबिट ऑफ प्रॉपर डिलीवरिंग ऑफ दैट कंटेंट टू माई लर्नर, और idea to deliver the content in a systematic manner, तो फिर उस content का कोई use नहीं होगा. कुछ छात्र खुद self learning कर पाएंगे, लेकिन वो उतना effective नहीं हो पाएगा. Sometimes ऐसा होता है कि मुझे बहुत ज्यादा technological आती है, मेरे expressions अच्छे हैं, मेरा verbal communication बहुत अच्छा है, लेकिन मेरे पास content ही नहीं है, मेरे content में utility नहीं है, मेरे content को properly मुझे पता ही नहीं है. Exhaustive और I can say that higher लेवल लर्निंग के जो कंटेंट है, हाई लेवल ऑर्डर वाले कंटेंट का मैंने सिलेक्शन ही नहीं किया है, देन इट विल आल्सो नॉट सफाइस माय पर्पस. दैट मींस इफ यू वांट टू मैक्सिमाइज स्टूडेंट्स लर्निंग, योर कंटेंट शुड बी हैव अ क्वालिटी कंटेंट. दैट क्वालिटी कंटेंट शुड बी अरेंज्ड इन अ सिस्टमैटिकल ऑर्डर,
to create a proper learning environment, I need a supportive media. So that means all these togetherly form a effective learning environment. Now, as a teacher, as an instructional designer, you have to lot of roles to play. Like you have to play the role of a relation builder, you have to play the role of a designer, you have to play the role of an explorer, you have to play the role of a communicator, you have to play the role of a project manager, thinker, you have to analyze the data, you have to support the all these media, material, all this is the n number of roles an instructional designer has to play. So here, a teacher has to play the role of an instructional designer. That is the actually that is the expectation from a teacher. So एक instructional designer यदि आपको बनना है तो आपको अपने content के ऊपर focus करना पड़ेगा, आपको उसके साथ साथ उस content को logical arrangement के ऊपर focus करना पड़ेगा, student की capabilities को ध्यान में रखते हुए focus करना पड़ेगा, student के साथ relationship build करना पड़ेगी. All this require to design a proper instructional material and a role. This is a very important role where an instructional designer has to play. Then he has to work as an evaluator also. Whatever the design you have designed, whether it is really working or not. So here also, that is a critical evaluation is also very important. Now, another important role is the proper selection of a media. What is media? Media means media that transports the learning content to the learner. Maybe your mobile phone, maybe your Google Classroom, maybe your WhatsApp group, maybe whatever the media, maybe your tape recorder, whatever the media you are using to deliver your content to reaching to your learner, that is also important. So designing a proper instructional system requires proper arrangement of content and proper selection of media. So stages of, if I'll talk about the various stages, because instructional system design is a systematic process which requires lot of stages. You cannot design a instructional media all of a sudden. Though you have learned lot of about the techniques, you have learned lot of about the media, you have learned a lot about the technological tools available, web 2 tools aapko pata hai, Google Classroom pata hai, ye sari cheeze aapne seekh li hai, aapko ppt banana aa gaya, aapko excel sheet banana aa gaya, ye sab aa gaya, lekin ye sab aane ke sath sath aapko content ko arrange karna sabse time pe zyada important hai. Aapka proper selection of content most important hai, aur us proper selection of content ke liye kya cheez important hai iske upar hum one by one focus karenge. So it has lot of stages. So first stage is identify instructional goals. That means you have to conduct need analysis. आपके learner को क्या जरूरत है? Simple से कि हमारे जो learners हैं उनको कौन सी चीज आ रही है और कौन सी चीज उनको नहीं पता है. बहुत सीधी सी बात है कि जो हम as a teacher classroom में जाते हैं तो हम सबसे पहले क्या करते हैं? We try to identify the prior knowledge. अब prior knowledge को identify करने का मतलब होता है कि हम हमारे learner को कितना gap analysis करते हैं to understand जो उनके पास current existing skills और knowledge कितना है और हम उनको उससे आगे enhance कैसे करें, वही कहलाता है gap analysis. Then जब आप gap analysis कर लेंगे तभी आपको उनको कौन टाइप के इंस्ट्रक्शंस की जरूरत है, किस लेवल के नॉलेज की जरूरत है, किस तरह की ट्रेनिंग की जरूरत है, वो आप कर पाएंगे. देन आप अपनी प्रॉब्लम को असर्टेन कर पाएंगे, आप अपने एक्चुअल उसको और फिर उसी के आधार पर आप अपनी लर्निंग एक्टिविटीज को प्लान कर पाएंगे, फॉर्मुलेट कर पाएंगे, तभी उस इश्यूज को आप एड्रेस कर पाएंगे. सो मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज आइडेंटिफाई इंस्ट्रक्शनल गोल्स. मतलब व्हाई शुड आई टीच, what should I teach and how should I teach, ये सारा decide करने के पहले मुझे मेरे learner की need analysis करना बहुत जरूरी है. Like अब need analysis करते समय हमको अपने learner को consider करना होता है. Like उसकी demographic, वो किस social background से belong कर रहा है, वो किस locality से belong कर रहा है,
उसका वो किस रीजन में रह रहा है। मान लो हमारा लर्नर एक ऐसे एटमोसफियर से आ रहा है जो कि बहुत ज्यादा एक्सपोज एटमोसफियर नहीं है, या हो सकता है कि हमारा लर्नर बहुत ज्यादा अर्बन सिटीज के साथ में आ रहा है जो बहुत ज्यादा एक्सपोज है एडवांस लर्निंग टूल्स के साथ, एडवांस नॉलेज के साथ में। तो डेमोग्राफिक इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट है। फिर उसका कॉग्निटिव स्टेटस कितना है, उसकी लर्निंग कैपेबिलिटीज कितना है, कितना उसमें पोटेंशियल है, कितना उसको पहले से नॉलेज है। फिर उसकी फिजियोलॉजिकल कंडीशंस कैसी हैं, उसका अफेक्टिव और सोशल एस्पेक्ट कैसा है, हाउ ही हैज सोशल कनेक्ट, ऑल दीज शुड बी कंसिडर व्हाइल व्हेन यू डिजाइन योर इंस्ट्रक्शनल मीडिया। देन द सेकेंड स्टेज कम्स, दैट इज कंडक्ट इंस्ट्रक्शनल एनालिसिस। दैट मीन्स सेकेंड, पहली स्टेज हुई नीड एनालिसिस, सेकेंड स्टेज हुई कंडक्ट इंस्ट्रक्शनल एनालिसिस, नेसेसरी एंट्री बिहेवियर एंड स्टेप बाय स्टेप गोल परफॉर्मेंस। ये दोनों बहुत महत्वपूर्ण है। जब तक हम उसके एंट्री लेवल को नहीं समझ पाएंगे तब तक हम अपने गोल्स को सेट नहीं कर पाएंगे। गोल्स मीन्स क्या है, व्हाट इज गोल? गोल मीन्स कि मुझसे पढ़ने के बाद मेरे लर्नर के बिहेवियर में क्या मॉडिफिकेशन होगा, मेरा लर्नर क्या चीजें मुझसे सीख पाएगा, या उसकी परफॉर्मेंस किस प्रकार से इनहांस हो पाएगी, उसको हम मेजर कर सके, वही हमारा बेसिकली पर्पस होता है डिसाइडिंग ऑफ अवर गोल। तो देन द इंस्ट्रक्शनल एनालिसिस की यदि हम बात करें तो डिटरमाइन द इंस्ट्रक्शनल गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स, हमें अपने ऑब्जेक्टिव्स और गोल्स को डिसाइड करना है जिसको हम लर्निंग आउटकम्स बोलते हैं। देन डिफाइन एंड डिस्क्राइब इन डिटेल द टास्क एंड सब टास्क दैट द स्टूडेंट विल परफॉर्म, उसको भी हमको डिसाइड करना होता है। जब भी हम अपने गोल्स को डिसाइड करते हैं तो हमारे छोटे छोटे टास्क जो हमारा स्टूडेंट कर पाएगा उसको भी हमको ध्यान में रखना होता है। देन हम किस प्रकार के नॉलेज टाइप को स्पेसिफाई करना होता है। देन सिलेक्ट लर्निंग आउटकम्स दैट आर अप्रोप्रिएट फॉर इंस्ट्रक्शनल डेवलपमेंट। जब भी हम लर्निंग आउटकम्स देखेंगे तो लर्निंग आउटकम्स एक क्या होता है ये मैं थोड़ा सा आपके साथ डिस्कस करूंगी। देन प्रायोरिटाइजिंग द सिक्वेंसिंग टास्क, हम उसको टास्क को किस तरीके से प्रायोरिटाइज करें। तो ये सारा हमारा इंस्ट्रक्शनल एनालिसिस का पार्ट होता है। दैट इज दैट वी कॉल इट द स्टेज टू, दैट इज कॉल्ड इंस्ट्रक्शनल एनालिसिस। तो जब भी हम इंस्ट्रक्शनल एनालिसिस करते हैं तो जब भी हम इंस्ट्रक्शनल गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को डिसाइड करना होता है तो ये सारी चीजें, हमें सारे सिक्वेंस को ध्यान में रखना होता है ना। थर्ड स्टेज कम्स टू द एनालाइज लर्नर्स एंड कॉन्टेक्स्ट। दैट मीन्स लर्नर का प्रायर नॉलेज कैसा है, किस प्रकार का लर्निंग एनवायरमेंट हमें देना है, वो किस प्रकार की स्किल्स और नॉलेज को अप्लाई कर पाएगा इन अ वेराइटी ऑफ सिचुएशन। दैट मीन्स हाउ मच इज कैपेबल टू अप्लाई हिज लर्न नॉलेज एंड स्किल्स इन अ डिफरेंट सिचुएशन। तो ये सभी चीजें होती है कि हमको लर्नर को एनालाइज करना जरूरी है। दैट मीन्स Identify your learners, general characteristics, किस क्लास में पढ़ रहे हैं, क्या एज है उनका, क्या एथनिक ग्रुप है उनका, मेंटल इमोशनल फिजिकल और सोशल लेवल क्या है, उनकी प्रॉब्लम्स क्या है, उनका सोशल इकोनॉमिक लेवल क्या है। ये जब तक आपको नहीं पता होगा तब तक आपके इंस्ट्रक्शंस में वो हर लर्नर की नीड को सूच नहीं कर पाए। अब बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल देती हूँ, आप कई लोग आप में से सोच रहे होंगे कि वॉट इज द यूज ऑफ नोइंग द सोशो इकोनॉमिक लेवल ऑफ द लर्नर। बहुत जरूरी होता है क्योंकि जब हम पढ़ाते हैं, पढ़ाते समय वी कोट सर्टेन एग्जाम्पल्स। यदि आपका लर्नर बहुत ही लो सोशल बैकग्राउंड का लर्नर है तो हो सकता है कि उसने जो आप गैजेट्स, जो डिवाइसेस, जो एक्सपीरियंसेस आप एग्जाम्पल के रूप में कोट कर रहे हो वो कभी उन एक्सपीरियंसेस से कम अक्रॉस ही नहीं हुआ है। या हो सकता है कि यदि आपका लर्नर बहुत ज्यादा अर्बन हाई सोशो इकोनॉमिक स्टेटस लेवल का है तो हो सकता है कि उसको ये नहीं पता होगा कि लोअर लेवल हाई लो सोशल इकोनॉमिक स्टेटस की कंडीशन क्या है। तो इसीलिए ये यदि हम अपने लर्नर की इकोनॉमिकल स्टेटस, उसका सोशल बैकग्राउंड, उसका सोशल उसकी फिजिकल और सोशल बैकग्राउंड के बारे में जब हम जान पाएंगे तो ऑटोमेटिकली उस लर्नर की नीड को सूट करता हुआ हम हमारे एग्जाम्पल्स कोट करेंगे, हम उस तरीके के एप्लीकेशन उसको बताएंगे, तभी हमारा टीचिंग लर्निंग इफेक्टिव हो पाएगा। सो दिस इज वन ऑफ द जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स विच प्लेज वेरी इंपॉर्टेंट रोल। देन स्पेसिफिक एंट्री कॉम्पिटेंसी, दैट मीन्स उसको पहले से कितना पता है। सपोज करो वी हैव प्लान अ वेरी गुड लेक्चर, लेकिन जो हमने जो लेक्चर प्लान किया था वो प्लान लेक्चर के पहले की जो बेसिक रिक्वायरमेंट
रिक्वायरमेंट थी वो हमारे लर्नर्स को पता ही नहीं है. जब हमारे लर्नर्स को उन चीजों के बारे में जानकारी ही नहीं है तो हम अपने लेक्चर को डिलीवर करने से उनको वो समझ में ही नहीं आएगा. तो जब तक हम उनकी प्रायर नॉलेज, उनकी स्किल्स और एटीट्यूड के बारे में हम नहीं आइडेंटिफाई करेंगे तब तक हमारा स्पेसिफिक एंट्री कॉम्पिटेंसीज हमको समझ में नहीं आएगी. देन अनदर इम्पॉर्टेंट आस्पेक्ट कि उनकी लर्निंग स्टाइल के बारे में भी हमको पता होना चाहिए कि वेदर दे आर वर्बल, दे आर लॉजिकल, दे आर विजुअल, दे आर स्ट्रक्चर्ड, अनस्ट्रक्चर्ड. दिस इज वन ऑफ द फैक्टर विच यू हैव टू फोकस कि वो किस प्रकार से उस लर्नर के अंदर सीखने की, क्योंकि आपके पास जो लर्नर आ रहा है is coming from the higher education background, he is coming for the higher education, that means he is above the adolescent stage. So usne apne aap ki ek seekhne ki style develop kar chuke hota hai wo, aur wo seekhne ki style ke anurup yadi hum apne lectures ko deliver karenge, when we deliver our lecture as suiting to his own learning style, then only our lecture will be effective. So as a simple solution for that, can we identify each and every learner's learning style? We cannot. In case of remote teaching, this is not possible. So what to do? A very simple combination of that, all sort of learning style has to be incorporated in our teaching process. Then only we can make our delivery in such a manner so which will suit each and every learner as per his learning style. So this is the third stage where you have to analyze your learner, his skill, his attitude, his prior knowledge, his learning style and his background also. Now, अब इस सभी में इस जब हम लर्नर की एनालिसिस करते हैं तो हमको 360 degree को फॉलो करना होता है. दैट मीन्स वो किस तरीके के एनवायरमेंट में है, उसका मेंटल इमोशनल लेवल क्या है, उसका कल्चरल बैकग्राउंड क्या है, उसके सोशल कनेक्ट कैसे हैं, एंड हाउ मच इज अवेयर ऑफ द वेरियस टेक्नोलॉजिकल टूल्स, एवेन्यूज उसके पास कौन कौन से अवेलेबल हैं. तो जब भी हम रिमोट इंस्ट्रक्शनल मीडिया प्लान करें या हम इंस्ट्रक्शनल मीडिया डिजाइन करें तो हमको ये 360 degree कॉन्टेक्स्ट को फॉलो करना बहुत जरूरी होता है. देन द नेक्स्ट स्टेज कम इज द स्टेज 4, राइट परफॉर्मेंस ऑब्जेक्टिव या लर्निंग आउटकम. दैट लर्निंग आउटकम शुड बी वेरी स्पेसिफिक, इट शुड बी मेजरेबल, इट शुड इंक्लूड लर्निंग कंडीशंस एंड क्राइटेरिया आल्सो. ये तीनों चीजें आपको पता होना चाहिए तभी आप, बिकॉज व्हाई समटाइम यू मस्ट बी थिंकिंग दैट कि व्हाट इज द यूज ऑफ लर्निंग आउटकम्स. जब तक आप अपने लर्निंग आउटकम्स नहीं सेट करेंगे तब तक आपका टीचिंग इफेक्टिव नहीं हो सकता है. बिकॉज व्हाट इज द पर्पज ऑफ टीचिंग? इफेक्टिव लर्निंग. इफेक्टिव लर्निंग का मतलब होता है कि हमारा छात्र हमसे प्रभावी तरीके से सीख सके. अब क्या सीखे, कितना सीखे, किस लेवल का सीखे, ये सब हमको पहले से डिजाइन करना होता है. इसीलिए हम लर्निंग आउटकम्स अपने सेट करते हैं जो कि बहुत स्पेसिफिक होना चाहिए, जिसको हम मेजर कर सके कि रियली ही हैज लर्न एंड हिज बिहेवियर हैज बीन चेंज और ही हैज डेवलप्ड हिज स्किल, ही हैज डेवलप्ड हिज एटीट्यूड. इस सब को हम मेजर कर सके एंड इन विच स्पेसिफिक कंडीशन और क्राइटेरिया के अंदर हम उसको मेजर करेंगे वो भी हमारे लर्निंग आउटकम बहुत स्पेसिफिक होना चाहिए. दैट इज वन ऑफ द एरिया विच एवरी टीचर हैज टू फोकस, तभी हमको उस पर. इसीलिए आजकल आपने देखा होगा कि there is a boom of outcome based education and the base of this outcome based education is setting of your outcomes, setting of your course outcomes, setting of your program specific outcomes, setting of your program outcomes, setting of your mission, setting of your vision. All this comes under the designing. When you design a education instructional system, you need to focus on all these aspects also. Let us focus this. For designing instructional learning outcome, we have to follow the Bloom's taxonomy. Bloom's taxonomy means a systematic process which is devised by B.S. Bloom for designing or for planning any instructional system or for teaching in a classroom situation. So, इसके कई levels हैं. यदि हम Bloom's taxonomy में cognitive aspect को deal करना चाहें तो generally हमको learning outcomes को verbal form में, verbs के रूप में रखना होता है. तो ये जो आपको picture दिखाई दे रहा है ये इसमें है कि हमारे पास में 6 levels हैं. First level है remembering level, that is a simple level, knowledge
level where we can give the conceptual knowledge about that, then understanding hai, then application, apply, analyze, evaluate and create. These are the basic 6 levels. When you design your learning outcome, you have to consider different types of verbs. That only we then only you will be able to measure that learning, measure the learning level of the learner. So this is one of the another area which needs every teacher has to focus. ये आपको सीखना जरूरी है. दो your course is related with the ICT, but still these things are very important. Then only you can deliver effective lecture based on modern ICT, combined with modern ICT technological tools. Now the stage 5 comes. So let us revise that. Stage 4 is basically, stage 4 says us about the writing performance objective or learning outcomes based on Bloom's taxonomy, based on the level, low level, middle level and higher order. बिकॉज जब भी हम पढ़ाने जाएंगे हमको तीनों ऑर्डर की पढ़ाई, हर तीनों ऑर्डर तक अपने लर्नर को लेके जाना है, तभी वो सीखे हुए कंटेंट का अप्लीकेशन सीख पाएगा, तभी उसकी क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप होगी, तभी वो कंटेंट को एनालाइज कर पाएगा. सो द फिफ्थ स्टेज कम्स इज द डेवलप असेसमेंट इंस्ट्रूमेंट. दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इम्फेसिस ऑन एक्यूरेटली मेजरेबल बिहेवियर और स्किल्स. हमको अब केवल हमको अपना इंस्ट्रक्शन ही नहीं डिजाइन करना है, हमने डिजाइन किए हुए इंस्ट्रक्शन के का इम्पैक्ट लर्नर के ऊपर क्या हुआ, हाउ मच ही हैज लर्न. तो दैट मीन्स वी हैव टू डिवाइस द असेसमेंट इंस्ट्रूमेंट ऑल्सो. वी हैव टू डिवाइस द टेस्ट थ्रू विच वी कैन मेजर अवर द स्टूडेंट्स लर्निंग. तो वो भी बहुत जरूरी है क्योंकि जब तक हम अपने स्टूडेंट की लर्निंग को मेजर नहीं करेंगे, जब तक हमें पता ही नहीं पड़ेगा कि हमारे स्टूडेंट ने सीखा कि नहीं सीखा, तब तक हम अपने आगे के कंटेंट की डिलीवरी नहीं कर पाएंगे. सो दैट्स व्हाई इट इज इम्पोर्टेंट कि हम स्टूडेंट के लर्निंग को मेजर करें, हम उसके बिहेवियर को, कि एटीट्यूड को, उसकी स्किल्स को मेजर कर पाए. सो वी कैन से दैट कि ही हैज रियली द लर्निंग हैज बीन टेकन प्लेस और नॉट. तो जब तक हम ये कैसे समझेंगे, जब तक हम हमारी जो हमारी सिंपल इन ए सिंपल वर्ड आई कैन से दैट वी हैव अ वेराइटी ऑफ एग्जामिनेशन सिस्टम. जैसे हम उसके अंदर फॉर्मेटिव असेसमेंट करते हैं, समेटिव असेसमेंट करते हैं, क्लास टेस्ट कर लेते हैं, यूनिट टेस्ट लेते हैं, ये सब क्या है. या हम पढ़ाते समय, पढ़ाने के बाद, पढ़ाते पढ़ाते इन बिटवीन हम कुछ क्वेश्चंस रेज करते हैं. तो एवरी टाइम वी आर ट्राइंग टू जज द परफॉर्मेंस लेवल ऑफ अवर लर्नर. तो जब हम अपने लर्नर के परफॉर्मेंस लेवल को जज करने की कोशिश करते हैं, तो देन ऑटोमेटिकली दिस, जब भी हम ऐसा करेंगे तो ऑटोमेटिकली दिस कम्स अंडर द कैटेगरी ऑफ डेवलप असेसमेंट इंस्ट्रूमेंट. अब इसमें आता है लर्निंग असेसमेंट, तो गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को ध्यान में रख करके और लेवल्स ऑफ असेसमेंट को ध्यान करके, और जब जो भी आप असेसमेंट टूल्स डिजाइन करेंगे उस असेसमेंट टूल्स का क्यूरिकुलम के साथ मैपिंग होना चाहिए, तभी आप प्रॉपरली असेसमेंट टूल्स को डिवाइस कर पाएंगे. सो दैट असेसमेंट टूल्स यूजुअली हम क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट बनाते हैं, नॉर्म रेफरेंस टेस्ट बनाते हैं, यूनिट टेस्ट बनाते हैं, देन वी कैन डिजाइन अ क्वेश्चन पेपर. That is called formative assessment का paper बना सकते हैं, objective pattern बनाए, whatever the tool you are devising, that plays very important role. क्योंकि जो learning outcome आपने set किए हैं, वो learning outcome, whether the learner, you have achieved that learning outcome, तभी मालूम पड़ेगा जब आप अपने assessment tool को properly devise करेंगे. Now, the sixth stage is develop instructional strategy. Then, this stage is related with the how to design your instructional strategy. That means how to present your information, the sequential arrangement of presentation of information, then practice and feedback, testing and follow-up activity. These are the 4 steps. It's very important when you design your instructional strategy. You may design direct instruction, you may design indirect instruction, you may design interactive instruction, you may design independent study, you may design experiential learning type of instruction. So direct instruction jisme hum apne students ko directly face to face mood mein padhate hain, indirect instruction hum unke sath mein koi is tarike ke learning experiences uske sath share, koi project dete hain, koi tarah ki activity karne ko dete hain aur wo uske through seekhte hain.
कई बार हम उनको कोई प्रैक्टिकल एक्टिविटीज करवाते हैं, कई बार हमको ऑन साइट विजिट करवाते हैं, कई बार हम उनको वेरियस प्लेसेस पर लेकर के जाते हैं, कई बार हम उनको कोई चीज को खुद एक्सप्लोर करने की अपॉर्चुनिटी देते हैं. तो ये एक्सपीरियंशियल लर्निंग के अंतर्गत आता है. इंडिपेंडेंट स्टडी, व्हेन यू गिव देम सम टास्क, व्हेन यू गिव देम सम असाइनमेंट टू कंप्लीट टू सॉल्व द प्रॉब्लम बाय देयर ओन एफर्ट्स, दैट इज कॉल्ड इंडिपेंडेंट स्टडी. एंड इंटरेक्टिव इंस्ट्रक्शन वेयर यू कैन प्रोवाइड दैम when you are discuss in the classroom, when you deliver the lecture in a interactive mode, then it is called the interactive instruction. So ye sara ka sara jo hai, ye hai hamara ke what kind of instructional strategy you are trying to design. Now then uske baad aata hai ki development of instructional material. Kyunki hum abhi jo aaj aapke jo इस रिफ्रेशर कोर्स में आप यही सीख रहे हैं कि वेरियस आईसीटी टूल को यूज करते हुए आप अपनी इंस्ट्रक्शनल मटेरियल कैसे डेवलप करें, या आप अपने कैसे अपने इंस्ट्रक्शंस को अपने लर्नर तक डिलीवर करें. तो ऑफ कोर्स यू कैन अडॉप्ट टू स्ट्रेटजीज कि या तो आप कोई खुद अपना मटेरियल क्रिएट करें, या फिर ऑलरेडी अवेलेबल एग्जिस्टिंग मटीरियल को आप यूज करें. सो दिस इज द स्ट्रेटजी वेयर वी कैन क्रिएट अवर ओन मटीरियल और वी कैन यूज existing material available on web, internet के ऊपर जो available videos हैं, जो available material, already developed material है, या जो available content आपके पास है उसको आप use करें, या अपने आप खुद अपना device करें, आप अपने खुद lesson को plan करें, खुद अपना instructional manual design करें, whatever the way you want to design, that is also a important place, important role when you want to develop instructional material. So जब भी हम instructional material develop करेंगे तो ऑफ कोर्स उसमें बहुत सारे मीडिया का यूज करेंगे. मीडिया के साथ साथ हम उसके अंदर हमारे कंटेंट को भी यूज करेंगे. तो कंटेंट हैज टू बी ब्लेंड विद द मीडिया और विद द मटेरियल. सो दैट इज कॉल्ड इंस्ट्रक्शनल मटेरियल. जस्ट अ मिनट, क्योंकि मेरा 2 मिनट्स प्लीज, बिकॉज आई हैव टू पुट ऑन पावर मोड में मुझे जाना पड़ेगा. सॉरी फॉर इंटरप्शन, मेरा मोबाइल लैपटॉप को पावर प्लग पे ऑन किया. सो वी नाउ द स्टेज 7 वाज रिलेटेड विद द डिजाइनिंग ऑफ योर इंस्ट्रक्शनल मटेरियल. देन इट कम्स टू द स्टेज 8, दैट इज द कंडक्ट फॉर्मेटिव इवेल्युएशन ऑफ इंस्ट्रक्शन. तो नाउ व्हाट वी वेर डिस्कसिंग कि हाउ टू डेवलप योर इंस्ट्रक्शनल मटीरियल, हाउ टू डेवलप योर इंस्ट्रक्शनल मीडिया. तो ये हुई आपकी स्टेज 7. देन जब आप ये सारा कर लेते हैं, उसके बाद आपके डेवलप्ड मॉड्यूल के ऊपर आपको फॉर्मेटिव इवेल्युएशन ऑफ योर इंस्ट्रक्शन जरूर करना जरूरी होता है. तो 1-to-1 कोड टाइप कर सकते हैं आप, टेस्टिंग कर सकते हैं, स्मॉल ग्रुप के साथ इवेल्युएशन कर सकते हैं, और यू कैन गो फॉर द फील्ड टेस्टिंग. सो दीज ऑल आर द प्रोसीजर थ्रू विच वी कैन गो फॉर द फॉर्मेटिव इवेल्युएशन ऑफ अवर इंस्ट्रक्शन. तो नाउ इन whole instructional design process, we have 3 stages: pre-development stage, selection of module writers, writing of module, moderating workshop, screening. ये सारा की process करना होती है. developmental stage, instructional design, editing, graphic design, DTP, ये सब की जरूरत होती है. post-development design, internal review, faculty review, writers review, all these make a very important role when you design any instructional प्रोसीजर. सो प्री डेवलपमेंटल स्टेजेस जो हमने अभी आपके साथ में डिस्कस किया, देन वी हैव अ डेवलपमेंटल स्टेजेस, देन वी हैव अ पोस्ट डेवलपमेंट स्टेज. पोस्ट डेवलपमेंट स्टेज का मतलब होता है हम फॉर्मेटिव असेसमेंट करें और समेटिव असेसमेंट की तरफ भी जाएं. दैट मीन्स यू हैव टू रिवाइज योर इंस्ट्रक्शन डेटा फ्रॉम फॉर्मेटिव इवेल्युएशन यूज टू असेस दी होल प्रोसेस. कि जो हमने इंस्ट्रक्शन सिस्टम डिजाइन किया है, जिस तरीके के हमने अपना लेसन डिजाइन किया है, वेदर इट इज सूटिंग to our learner or not. तो बहुत सीधी सी बात है कि एज ए टीचर हम फॉर्मेटिव असेसमेंट कब कब करते हैं.
हम अपने क्लास टेस्ट लेते हैं, हम अपने पढ़ाते समय बच्चों से कुछ न कुछ क्वेश्चन पूछते हैं, हम अपने हर लेक्चर के बी इन बिटवीन हम अपने लेक्चर्स के बीच में बच्चों को क्वेश्चन खुद पूछने के लिए अपॉर्चुनिटी देते हैं, या हम उनसे जब प्रश्न पूछते हैं, ये सारा का सारा फॉर्मेटिव असेसमेंट का पार्ट होता है, ये फॉर्मेटिव इवेल्युएशन की स्ट्रैटेजीज होती हैं, और ये सब कंटिन्यूस चलता रहता है। देन जब ये कंप्लीट हो जाता है, हम पूरा कोर्स कंटेंट एक यूनिट पढ़ा दिया, तो कई बार हम यूनिट टेस्ट कंडक्ट करते हैं इन द फॉर्म ऑफ ए समेटिव असेसमेंट। कई बार हम पूरे सेमेस्टर का कोर्स पढ़ाने के बाद में एंड सेमेस्टर एग्जामिनेशन जो लेते हैं, वो भी हमारा समेटिव असेसमेंट का पार्ट है। सो वेन एवर यू कंडक्ट एनी फॉर्मेटिव असेसमेंट, दिस फॉर्मेटिव असेसमेंट इज टू रिवाइज योर इंस्ट्रक्शनल प्लान, टू रिवाइज योर इंस्ट्रक्शनल स्ट्रैटेजी के लिए ये बहुत जरूरी होता है, और ये हमको हमेशा ध्यान में रखना होता है। इनफैक्ट इन अवर डे टू डे टीचिंग वी ऑल्सो डू दैट, बट जब भी हम मीडिया का यूज करते हैं तो हमको ये जानना जरूरी है कि हमारे लर्नर्स को समझ में आया कि नहीं आया। सो नाउ द नेक्स्ट स्टेज इज कंडक्ट समेटिव इवेल्युएशन। समेटिव इवेल्युएशन मतलब एंड ऑफ द टर्म के बाद समय में जब आप अपने लर्नर्स का इवेल्युएशन करते हैं, वो भी आपके इंस्ट्रक्शनल सिस्टम डिजाइन का ही प्रोसेस है, क्योंकि सिंपल केवल पढ़ाना ही आपका पर्पस नहीं है, पढ़ाने के बाद छात्रों ने क्या सीखा उसको जानना भी आपको जरूरी है। दैट्स व्हाई दिस कॉल वी कॉल इट समेटिव इवेल्युएशन। वी हैव टू टाइप्स ऑफ असेसमेंट, फॉर्मेटिव असेसमेंट एंड समेटिव असेसमेंट। व्हेन टू डू दिस फॉर्मेटिव असेसमेंट हेल्प स्टूडेंट टू लर्न एंड प्रैक्टिस throughout the course, we can do that. Identify gaps and improve learning के लिए हम use करते हैं, and via approaches that support specific student need. हर student के need के अनुकूल हम अपने formative assessment को design कर सकते हैं। जब हम summative assessment की बात करते हैं, तो कब conduct this assess students performance को assess करने के लिए use किया जाता है, कब किया जाता है, and at the end of the instructional period. कब किया जाएगा? कलेक्टिव एविडेंस ऑफ स्टूडेंट नॉलेज, स्किल और प्रोफिशिएंसी के लिए होता है ये। हमें एक एविडेंस मिलता है कि स्टूडेंट को कितना नॉलेज गेन किया उसने, उसकी स्किल्स कैसे दी, उसमें कितनी प्रोफिशिएंसी बढ़ी। देन वाया एग्जिट लर्निंग प्रोडक्ट्स और क्यूमुलेटिव असेसमेंट हेल्प्स अस टू आइडेंटिफाई द स्टूडेंट्स कैपेसिटी और कैपेबिलिटी ही हैज डेवलप्ड व्हाइल लर्निंग फ्रॉम अस। सो दिस आर द टू टाइप्स ऑफ असेसमेंट, इज वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन यू डिजाइन योर इंस्ट्रक्शनल सिस्टम। So now I'm going to discuss, till now I have discussed with you ki how to design a instructional medium, how to design an instructional module. Now I'm going to discuss with you certain models which support the designing of instructional system. So models of instructional system design. We have the very important model given by Dick and Carey model. You just identify that how, sabse pehle isme unhone kya bola hai? That one first parameter is identify instructional goals. How to identify instructional goals? As I already told you, conduct instructional analysis. On the basis of analysis, you can identify and entry the behavior. On the basis of all these things, you can write performance objectives. After writing the performance objective, you can develop criterion reference tests that I told you, that formative assessment tool. Then or summative assessment tool, then you have to develop your instructional strategy, then develop and select instructional material, develop and conduct formative evaluation, and based on formative evaluation, you have to conduct summative evaluation. On the basis of your summative evaluation, you can remodify your entry behavior also. You can remodify the your instruction, revise, you can revise your instruction. So this is a model proposed by Dick and Carey for designing a instructional system. Or koi bhi aap kisi bhi tarike ka system ko design kar rahe hain, media based system design kar rahe hain, to ye model humko help karta hai, which I have already. Like identify instructional goals, conduct instructional analysis, identify learner characteristics, write performance objective, develop assessment instruments, develop instructional strategies, develop instructional material, conduct formative evaluation, conduct summative evaluation. Till now we have discussed certain the development of module based on the Dick and Carey model. Now another model is ADDIE model. This model is also devised to develop instructional system also. Sabse pehle analysis,
analysis means analysis of the learner's prior knowledge, analysis of learner's capability, analysis of your content, all these analysis. Then you have to design and plan or design outer format. Aapka kaisa hoga, kis tarike ka media hoga, kitna portion of content aap lenge. Then actually you have to develop. Once you develop, you have to implement it in a actual situation. Then evaluate that module, whether it is really working on that. Implementation means start teaching to the learner, start giving instruction to the learner, disseminate the module, or give opportunity to learner to interact with the module. चाहे आप सेल्फ डायरेक्टेड लर्निंग का मॉड्यूल बना रहे हो, चाहे आप ब्लेंडेड लर्निंग का मॉड्यूल बना रहे हो, चाहे आप कोलाबरेटिव लर्निंग मॉड्यूल डेवलप कर रहे हो, ये सब मॉड्यूल को आपको इम्प्लीमेंट करना होगा. देन यू हैव टू डू द इवैल्यूएशन. सो दिस इज वन ऑफ द स्टेप विच वी हैव एवरी इंस्ट्रक्शनल स्ट्रेटेजी वी हैव टू फॉलो. दिस इज एडीडीआई मॉडल. हियर इज द सबसे पहले द इम्पॉर्टेंट इज एनालाइज, देन डिजाइन, देन डेवलप, then implement, then evaluation. So it is a continuous process जिसमें continuously आपने जो analysis की है उसके basis पर आप अपनी design करेंगे. design के basis पर revision possibly everywhere there is a possibility of your revision in your design. then there is a possibility of development के अंदर revision हो सकता है implement करने के बाद भी. so everywhere this is a cyclic process which is proposed by in the ADDIE model. देन मॉरिसन रोज एंड कैम्प मॉडल इज अनदर मॉडल. इसमें भी वही चीजें हैं कि सबसे पहले यू हैव टू एनालाइज इंस्ट्रक्शनल प्रॉब्लम्स, लर्नर्स कैरेक्टरिस्टिक्स, टास्क एनालिसिस, इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव. ये सबको एनालिसिस आपको करना होगा. एनालिसिस करने के बाद में आपको डिजाइन करना होगा. यू हैव टू डिजाइन योर डिजाइनिंग द मैसेज, डिजाइन द इंस्ट्रक्शनल स्ट्रैटेजी, डिजाइनिंग द कंटेंट सिक्वेंस, कैसे सिक्वेंशियल प्रेजेंट करेंगे. After designing, you have to develop the instruction. Development करने के बाद आपको उसका evaluation करना होगा. Evaluation यानी evaluation means formative evaluation in the form of and summative evaluation, then confirmative evaluation and revision. All these cyclic process, and then you have to implement. Implementation के साथ साथ इसमें revision की possibility है. So plan, revise all these model which is given by the Morrison, Rose and Kamp model. This is a very systematic model which is proposed for designing of any instruction. Then we have Sears and Glasgow model. Ye bhi wahi hai. Problem analysis, task and instructional analysis, objectives and test. Then media development, instructional strategy development. Ye do part mein divide kiya hai inhone. Problem ko analysis kiya. उसके बाद में टास्क एंड इंस्ट्रक्शन की एनालिसिस किया, ऑब्जेक्टिव और टेस्ट दिया, उसके आधार पर मीडिया और इंस्ट्रक्शनल स्ट्रेटेजी को डेवलप किया. देयर इज अ साइक्लिक प्रोसेस. देन आफ्टर डेवलपमेंट, मटेरियल डेवलपमेंट के बाद में हम इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द मटेरियल, इम्प्लीमेंटेशन के बाद में फॉर्मेटिव असेसमेंट एंड समेटिव असेसमेंट, ऑल दिस एंड अल्टीमेटली डिसेमिनेशन एंड डिफ्यूजन. सो नीड एनालिसिस, इंस्ट्रक्शनल डिजाइन एंड इम्प्लीमेंटेशन एंड इवेल्युएशन. दिस इज द बेस ऑफ दिस मॉडल. That called the स्टील एंड ग्लासगो मॉडल. आप कोई भी मॉडल यूज कर सकते हैं, लेकिन हर मॉडल में नीड एनालिसिस एंड डिजाइनिंग के ऊपर सबसे ज्यादा प्रेशर होता है. देन हाउ टू डिजाइन इंस्ट्रक्शनल डिजाइन फॉर डिफरेंट टाइप्स ऑफ लर्नर, बिकॉज इन यूर क्लास रूम यू हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ लर्नर. यू हैव टू डेवलप अ इंस्ट्रक्शनल डिजाइन विच शुड सूट द नीड ऑफ अ डिफरेंट टाइप्स के लर्नर की नीड को सूट करने वाली डिजाइन आपको बनाना बहुत जरूरी होती है. तो सबसे पहले ये, जब भी हम कोई डिफरेंट टाइप्स के लर्नर्स के लिए कोई डिजाइन करते हैं, तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज टू नो हु इज योर ऑडियंस. दैट मीन्स हाउ टू नो योर ऑडियंस. आपको जो आपके सामने जो ऑडियंस है वो कौन है, उनको हम कैसे जानेंगे, इसको जानना बहुत जरूरी है. तो इसके लिए नोइंग द टारगेट ऑडियंस, उनके बीच में क्या सिमिलैरिटीज हैं, उनके बीच में क्या डिफरेंसेस हैं, ये आपको जरूर पता होना चाहिए. हेलो सर, मैं ना क्लास ले रही हूँ आपके यहीं पे, थोड़ी देर में करूँगी. तो नोइंग द टारगेट ऑडियंस इन बिटवीन देयर, उनमें सिमिलैरिटीज क्या है, उनके अंदर डिफरेंसेस क्या है. अब सिमिलैरिटीज मतलब डिफरेंसेस मतलब आपको सारी चीजें उनके बारे में पता होना चाहिए.
उनका प्रायर नॉलेज लेवल, उनका सोशल इकोनॉमिक बैकग्राउंड लेवल, उनका एकेडमिक स्टैंडर्ड, उनकी वॉट एवर वी हैव डिस्कस्ड, ये सब और उनके बीच में क्या क्या डिफरेंसेस हैं, जब तक आप ये नहीं जान पाएंगे तब तक आप अपने उनके लर्निंग प्रिफरेंसेस क्या हैं तब तक आप अपना सूटेबल इंस्ट्रक्शनल सिस्टम डिजाइन नहीं कर पाएंगे. देन टारगेट ऑडियंस की, उनकी एज. अ टारगेट ऑडियंस कंसिस्ट ऑफ पीपल हु रियली वॉन्ट और नीड वॉट यू आर गिविंग देम, वॉट यू आर टीचिंग देम, वॉट यू आर ऑफरिंग देम. Their age, their location, their interest, their language, their habit, their level, all these needs to be analyzed. That then only you can reach with all type of audience. Then what are the learner? What is their entry skills? What are their prior knowledge? What are their attitude? How their level of motivation, their abilities, their learning preferences, their group characteristics? ये जब तक हमें पता नहीं होगा तब तक हम वो इंस्ट्रक्शनल सिस्टम डिजाइन नहीं कर पाएंगे जो कि हर टाइप के लर्नर की नीड को सूट करे. बिकॉज नाउअडेज देयर इज अ कॉन्सेप्ट कि हर टीचर को एक मॉडल का मॉड्यूल डेवलप करना है, या उसको मुफ्त में डेवलप करना है, या फिर उसको कोई ना कोई ऑनलाइन कोर्स डेवलप करना है. तो ये जब भी आप सब चीजें करेंगे तो आपको ये सब चीजों के बारे में पता होना ही जरूरी है. देन अ क्वेश्चन मस्ट बी कमिंग इन योर माइंड कि हम तो ऐसा डिजाइन कर रहे हैं जिसमें हमको हमारी टारगेट ऑडियंस कौन होगी हमें पता ही नहीं. तो दैट फॉर दैट ओनली यू हैव टू फोकस कि हमको ये चीज ध्यान में रखना है कि हम किस लेवल के लर्नर्स के लिए बना रहे हैं, हम क्या असेस कर रहे हैं कि उनको पहले से कितनी चीजें पता होना चाहिए, उनके अंदर कौन कौन सी एबिलिटीज होना चाहिए. और हर लर्निंग प्रेफरेंस को सूट करने के लिए मैंने आपको बताया आपको हर टाइप की लर्निंग स्टाइल को सूट करता हुआ इंस्ट्रक्शन डेवलप करना है, जिसमें वर्बल भी हो, जिसमें विजुअल्स भी हो, जिसमें एक्टिविटी हो, काइनेस्थेटिक को भी प्रमोट कर पाए. So that also and group characteristics है कि आपके पास में किस तरीके का ग्रुप है, किस एथनिक ग्रुप है, क्या सोशल बैकग्राउंड है, ये सबको ध्यान में रखते हुए मतलब एक टीचर को ये सब चीजों के बारे में पता होना चाहिए, या नहीं डायरेक्ट पता है तो इन सब चीजों को आपके लर्निंग मॉड्यूल में असेंबल करने की आपकी कैपेबिलिटीज होना चाहिए. नाउ अनदर इम्पॉर्टेंट मॉडल विच इज रिलेटेड विद ऑल दीज टाइप्स ऑफ डिफरेंट लर्नर्स के लिए है, तो दैट इज कॉल्ड केलर्स ARCS मॉडल, जिसमें तीन चार चीजों के ऊपर डेवलप करने पे दिया हुआ है, अटेंशन, रिलेवेंस, कॉन्फिडेंस एंड सेटिस्फेक्शन. लेट अस वन बाय वन एक्सप्लोर दिस केलर्स मॉड्यूल. सो अटेंशन मीन्स वॉट कैन आई डू टू कैप्चर देयर इंटरेस्ट, मतलब जब भी मैं अपना मॉड्यूल डेवलप करूँ ऑल टाइप के लर्नर का इंटरेस्ट कैसे मैं उनको कैप्चर करूं, दैट मीन्स हाउ कैन मेक अवर लर्नर माई लर्नर अटेंटिव, हाउ कैन कैच माई अटेंशन, कैच द अटेंशन ऑफ माई लर्नर. मतलब सीधी सी बात है कि कक्षा में भी आपको पता होगा क्लास में जाने के समय आपको कुछ ना कुछ हम शुरुआत से बताते हैं कि आपको कुछ ना कुछ ऐसी एक्टिविटी करना होती है, कुछ ना कुछ ऐसे क्वेश्चन रेज करना होते हैं जिससे आपके सारे लर्नर आपकी तरफ अटेंटिव हो सके. आपको कुछ ना कुछ बताना होता है कि व्हाई दिस लेसन इज इम्पोर्टेंट फॉर देम, व्हाट कैपेबिलिटीज विल डेवलप थ्रू लर्निंग दिस मॉड्यूल, ये सब आपको पता होना चाहिए. दैट मीन्स हाउ कैन आई कैप्चर देयर इंटरेस्ट, देयर अटेंशन टुवर्ड्स द मॉड्यूल. क्योंकि हमको जब भी हम कोई मॉड्यूल डिजाइन करें तो ARCS ऑलवेज हेल्प्स अस. देन हाउ कैन आई मेंटेन देयर अटेंशन, ये भी हमको हमेशा सोचना होता है कि मैं लगातार मेरे छात्रों का अपने तरफ अटेंशन कैसे बनाए रखूं, किस प्रकार से मैं अपने कंटेंट को असेंबल करूं, किस प्रकार की एक्टिविटीज डिजाइन करूं, किस प्रकार के हम मॉड्यूल्स डिजाइन करूं जिससे मेरे लर्नर पूरे समय अटेंटिव होकर के मैं वॉट एवर आई वॉन्ट टू टीच देम दे विल लिसन और दे विल ग्रास दिस अटेंटिवली, ये हमारे लिए एक मॉड्यूल का जरूरी है. दैट मीन्स अटेंशन मीन्स हाउ कैन आई मेंटेन देयर अटेंशन एंड हाउ कैन आई डेवलप देयर इंटरेस्ट. Then the relevance means how can I tie the instructions to the learner's experiences. मतलब learner की जो life के day to day life के experiences हैं, learner की जो already known knowledge है उसके साथ में मैं उसको नए experiences को किस प्रकार से tie करूं, क्योंकि हम कोई भी all of a sudden कोई भी नया knowledge बच्चों को नहीं दे सकते unless they have some prior knowledge. तो जब तक कोई ना कोई prior skills नहीं है, prior knowledge उनके पास नहीं है, prior उनके experiences नहीं है, तभी हम उसके साथ link करके नया knowledge दे सकते हैं. So always new knowledge will tie with the prior knowledge. So हम कैसे उसके learning experiences को हम try करें जिससे हम उनको पुराने knowledge के साथ उसके नए knowledge को build करें, तभी हम एक नया उसको आगे का next step पर ले जा पाएंगे. Then confidence means how can I assist in building a positive expectations for success.
दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट कि मैं बच्चों में कैसे पॉजिटिव एटीट्यूड डेवलप करूँ, मैं कैसे उनको कॉन्फिडेंस डेवलप करूँ, मैं किस तरीके से उनको ये समझा सकूँ जिससे उनको पता पड़े कि यस दे आर लर्निंग. दैट मीन्स ऑफकोर्स योर फॉर्मेटिव समेटिव फॉर्मेटिव इवेल्युएशन योर असेसमेंट टूल्स हेल्प देम. यू आर इनफैक्ट व्हेन वी आस्क एनी क्वेश्चन टू अवर लर्नर वी ऑलवेज प्रोवाइड देम सम फीडबैक. सो योर पॉजिटिव फीडबैक ऑलवेज हेल्प. जब हम इस चीजों की इसलिए इंपॉर्टेंस होता है कि जब भी हम सेल्फ इंस्ट्रक्शनल मॉड्यूल डेवलप करते हैं, जो मैंने कल आपके साथ में डिस्कस किया था, तो जब हम कंप्यूटर एडेड इंस्ट्रक्शन या सेल्फ इंस्ट्रक्शनल मॉड्यूल डेवलप करते हैं उस समय तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता ही है. साथ साथ जब हम ऑन स्क्रीन पढ़ा रहे हैं तो यदि किसी छात्र को मैंने पॉजिटिव फीडबैक दिया, यदि किसी छात्र को हमने छोटी सी प्रेज दिया, कोई एक्टिविटी करने के ऊपर उसको कोई रिवॉर्ड दिया, इट ऑलवेज हेल्प्स द लर्नर टू मोटिवेट एंड टू डेवलप अ पॉजिटिव कॉन्फिडेंस. क्योंकि यदि किसी को थोड़ी देर हर कोई इंटरेस्ट समझने की कोशिश करता है, यदि उसको समझ में आता है तो उसका कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है, नहीं समझ में आया तो उसका कॉन्फिडेंस बिल्ड नहीं होता, थोड़ी देर के बाद उसको इंटरेस्ट उसका खत्म हो जाता है. तो ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं कि हाउ कैन आई बिल्ड कॉन्फिडेंस. दैट मीन्स हाउ कैन आई डेवलप द कॉन्फिडेंस अमंग अवर लर्नर फॉर सक्सेस और एक्सपेक्टेशन. देन हाउ कैन आई असिस्ट इन एंकरिंग अ पॉजिटिव फीलिंग अबाउट देयर अकम्प्लिशमेंट. मतलब सेटिस्फेक्शन का सिंपल सा मतलब होता है कि मैं अपने बच्चों में किस प्रकार से पॉजिटिव फीलिंग और एटीट्यूड डेवलप करूं जिससे कि वो जब मुझसे सीख रहे हैं तो उनके अंदर ये फीलिंग आए कि यस दे आर नॉलेजेबल, दे कैन डू, वो कर सकते हैं. तो जब तक उनमें वो स्किल्स डेवलप नहीं होंगी, जब तक उनमें वो पॉजिटिव एटीट्यूड डेवलप नहीं होगा, जब तक वो सीखने का एप्लीकेशन नहीं कर पाएंगे, तब तक उनमें वो कॉन्फिडेंस बिल्ड नहीं होगा, तब तक उनमें वो सेटिस्फेक्शन भी बिल्ड नहीं होगा. सो दिस ARCS मॉडल ऑलवेज हेल्प टीचर टू be focused to remain focused towards the need and development of proper right attitude towards their learner. So we have to collect the learners data, interview with the learners themselves, record and survey. All these helps for collecting the learners data whether they have done it or not. Then so on that manner we can say that this ARCS model helps us to the identification of the characteristics and analysis to design an instructional plan suiting to the need of all kind of learners. So let us implement this instructional media design approach to provide academically rich learning environment for all. So all this about that. Now the forum is open for you for the discussion and questions. If anyone has any queries, you can ask the questions, please. Hello, ma'am. Yeah. Madam, as we see these models of ISD, okay. Yes. So there are Dick's AD model, then Morrison, Sills, Keller's like that. Yes. So we have to depend on these models only. We cannot develop our models. Can, but these are the guidelines. These models can be used as a guideline while framing your instructional system. While framing your instructions, you can keep these models as a guideline. Because these models ko batane ka mera ek hi purpose tha ki jab bhi hum instruction koi bhi design karte hain, to design karte samay hame purposefully kaun kaun si activity karna chahiye jisse hamari designing suiting to the all types of learner ho paaye. Hello, ma'am. Yes. Am I audible? Yes, yes, yes. You are audible. Ma'am, is there any difference between instructional design and a learning experience design from the implementation of point of view? See, a very simple meaning of this instructional design is that designing of a planning of how to teach. बहुत सीधे से शब्दों में ये कहूँ कि हम किस प्रकार से students को पढ़ाएं, किस प्रकार से उनको उनकी लर्निंग को प्रमोट करें. विल यू रिपीट योर क्वेश्चन अगेन प्लीज. विल यू रिपीट. इज देयर एनी डिफरेंस बिटवीन इंस्ट्रक्शनल डिजाइन एंड लर्निंग एक्सपीरियंस डिजाइन फ्रॉम द इम्प्लीमेंटेशन पॉइंट ऑफ व्यू? नो, दिस इज द सेम थिंग. लर्निंग एक्सपीरियंसेस मीन्स व्हाट? इंस्ट्रक्शनल डिजाइन इनकॉर्पोरेट लर्निंग एक्सपीरियंसेस आल्सो. Like whatever kind of strategy you are choosing, if you look at the stage number 6, stage number 7,
where we design our instructional strategy. Instructional strategy, जब आप design करेंगे तो you have to take care of the learning experiences, you have to take care of the learning environment, you have to take care of the what type of content you are delivering and what strategy you are utilizing. तो ये दोनों in instructional design incorporate all these things, that is learning experiences, teaching strategies, all these incorporated in the, in fact, evaluation strategies is also part of the instructional system design. Okay, ma'am. अगेन वन क्वेश्चन, तो ये हम कह सकते हैं मैम स्ट्रेटेजीज और जो डिजाइन है वो समय के साथ साथ चेंज होती रहेगी? यस, बिल्कुल, कोई भी फिक्स नहीं है. जैसे ही हमने पहले प्रायोरिटी क्या है हमारी लर्नर, जैसे ही हमने लर्नर की नीड एनालिसिस किया हमारी स्ट्रेटेजी चेंज होगी. जैसे ही हमारे लर्नर बदले, जैसे ही हमारे लर्नर की प्रायोरिटी बदली, जैसे ही हमारे लर्नर का लेवल चेंज हुआ हम अपनी स्ट्रेटेजी को चेंज करेंगे. सो एवरी टाइम यू हैव टू रिवाइज, बट व्हेनेवर यू रिवाइज यू हैव टू फॉलो ऑल दिस सिस्टम अप्रोच, देन ओनली यू विल बी एबल टू डेवलप अ गुड मॉड्यूल फॉर योर लर्नर. Anybody else? और किसी को कुछ पूछना है मैडम से क्वेश्चन, यू कैन डिस्कस. वंडरफुल सेशन मैडम, वेरी इंफॉर्मेटिव. एनीबडी वांट्स टू आस्क एनी क्वेश्चन? आई थिंक यस, no question. Thank you so much madam for yesterday's session also and for today's session. Today's session is very informative for all the faculty members of heterogeneous group as it is. Thank you so much madam. Thank you. And for the for further information you can search on my blog drrashtrivaishnav.blogs.org. is also one of the blog where you can get some information related with the instructional system design. As well as you can refer one book, Computer Aided Instructional Design in Education, on which I have discussed. This is my book, which I have discussed. Explain about all these things. It is a wide. So please, for this is for the future. Thank you. Okay, madam. Thank you so much, ma'am, for conducting both the day's sessions. Thank you, madam. So, friends, now it's 12:15. Am I audible to everyone? Yes. Okay. Yes, we will take break of 15 minutes and 12:30 we will start with our next session. Okay. Okay. Okay, madam. Vaishnu madam. Vaishnu madam, am I audible? Yes, yes, ma'am. Madam, we are planning for one more lecture, so that we will take in the next week. As per your convenience. I'll let you know. Yes, ma'am. Yeah. Yes, ma'am. Thank you, madam. So, friends, don't leave the meeting. Just refresh. Meeting को वैसे ही चालू रहने दीजिए. Meeting को leave मत करिए क्योंकि join होने के लिए फिर से time लगेगा. मैं भी meeting close नहीं कर रही हूँ. आप 15 minutes का break लीजिए. 12:30 अपन व्यवहार मैडम का session चालू करेंगे on MS Excel demonstration. Okay? Okay, okay. Thank you. Okay. Meeting leave ना का करो.